क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा झरना है जो ऊपर से नीचे नहीं बल्कि नीचे से ऊपर की ओर बहता है। और तो और अगर आप इसमें कुछ फेंकेंगे तो वो आपकी चीज को दोबारा आपके पास फेंक देगा। और ये झरना कहीं और नहीं हमारे भारत में ही मौजूद है। ये झरने की खास बात ये है कि ये उल्टा बहता है। आखिर इस झरने में ग्रेविटी क्यों नहीं काम करती, चलिए जानते हैं। दोस्तों, दुनिया का एकमात्र उल्टा बहने वाला झरना भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित है, जिसका नाम है नाने घाट वाटरफॉल। इसे रिवर्स वाटरफॉल के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन झरने के पानी का उल्टा बहने का कारण है इस पर हवा का दबाव कई गुना ज्यादा होता है, जिससे कि ये पूरा झरना नीचे से ऊपर की ओर बहने लगता है। और तो और कुछ भी इसमें फेंका जाए तो वो रिवर्स में ऊपर ही फेंक देता है। जानकारी अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करें।